Most of the, I think this class is the only class in my this one who doesn't on the cameras. So it's an order that when you're reading, you have to on the cameras. I want to see you. Fine? Okay. On your cameras, please. Yes. Damini, would you like to read? Yes, ma'am. Yes, please on your camera first. Then you can begin. Can I start? Yes, better. The narrator of the story, Jerome, was proud of his packing skills. He was supposed to go on a trip with his friends George and Harris. He told them to leave the whole matter of packing to himself, to which they readily agreed. George sat on the easy chair, and Harris cocked his legs on the table and watched Jerome do the packing. But this was not what Jerome wanted. When he said that he wanted to do all the packing himself, what he meant was that he was willing to be in charge of everything and direct his friends to work. And work efficiently under his supervision. He was really pissed at them for just sitting about watching him work. It was uncomfortable for Jerome to just sit idle and see another person work alone. His energetic nature made him want to get up and superintend. When Jerome packed the bag, Harris pointed out that Jerome had forgotten to pack the boots, so he had to open the bag again and pack his boots in and just he was going to close it. He doubted if he had packed his toothbrush. Whenever he would be about to travel, he would get nightmares of forgetting to pack his toothbrush. Then he would wake up and go on to unpack his toothbrush. Then he would wake up and go on to a hunt for it. Then in the morning, he would pack it before he used it, and then he had to unpack again to get it and would repack. And then forgetting to put the toothbrush in again, then he had to rush upstairs to fetch it. He always ends up carrying the toothbrush wrapped up in his pocket handkerchief. As usual, Jerome had to search the whole bag. He found George and Harris' toothbrush 18 times over, but he could not find his own toothbrush. At last, he found it inside a boot and he had to repack once more. After he was done, George asked him if the soap was in, but Jerome was not exhausted that he just didn't seem to care. But after he strapped the bag again, he noticed that he had packed his spectacles inside and he had to open the bag again. Finally, he finished packing at 10:05 p.m. and now George and Harris decided to pack the food hampers. George and Harris started by showing that they were better than Jerome at packing. Jerome was excited to see how they would proceed, as he anticipated that started with breaking a cup. Then Harris accidentally squashed a tomato by placing strawberry jam on top of it, and then he had to pick out the tomato with a teaspoon. Moreover, George stepped
on the butter. Now it was Jerome's turn to sit back and watch them, which irritated them. They stepped on things, put things behind them, and then they were unable to find them when they needed them. They put the pie at the bottom and put heavy things on top of it, which ended up ruining the pies. They poured salt all over the place and did wonders with the butter. George got the butter stuck to his slippers. After he got it off his slippers, they attempted to put it in the kettle, but it would not go in. Then they put it down on a chair, but Harris sat on it and the butter stuck to his back. Then they went around looking for it. After a lot of searching, George discovered that it was at the back of Harris the whole time, and finally they packed it in the teapot. And then their pet dog, Montmorency, came into the scene only to add to a commotion. Montmorency was a naughty dog whose aim in life was to create huddles and get scolded. It was only when he was screamed at that he felt that his day had not been wasted. So just when things were ready to be packed, he came into the room and sat on them. Whenever Harris or George extended their hand for anything, Montmorency made it a point that they reach for his nose. He put his leg into the jam, disorganized the teaspoons, and hampered the lemons. After uncountable obstacles and tremendous efforts, finally the packing was done at 12:50, and Harris sat on the hamper, hoping that nothing was broken. George consoled himself and Harris by saying that if anything was found broken, then it would be because it was already broken. They all were ready for bed and decided to wake up at 6:30. George was already asleep by then, so George and Jerome placed the bath where he could tumble into on getting up in the morning, and went to bed themselves. Okay, thank you, Jamini. You read out very well. What is the meaning of consoled? Anyone? Dilasa dena. Dilasa dena. Right. And what is the meaning of, there was one word over here, commotion. Came into the scene, confusion. The dog came into the scene, opened to the commotion. Confusion. Yes, a state of confusion or some disturbance. Means already things are disturbed, and that dog has come to make it even more disturbing, to add to the commotion. The nice words over here. Okay, and this is done. Where's the explanation? Okay, so we'll do with the video. One second. I have to take the attendance also. One second. Hello dear students, I am Rujika from English Academy. Today we will study a lesson in English for students of class 9. Ye chapter aapki bhi hai. Is it audible clearly? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Pushkar, is it audible or should I increase the volume? Yes, ma'am. Ma'am, it is audible. बुक से है, चैप्टर का नाम है पैकिंग, रिटन बाय जेरोम के जेरोम। एक्चुअली ये जो स्टोरी है पैकिंग, दिस इज एन एक्सट्रैक्ट फ्रॉम थ्री मेन इन अ बोट।
थ्री मैन इन अ बोट नाम की नॉवल भी आप लोगों के सिलेबस में थी और वहीं से ये स्टोरी ली गई है. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस डिस्कस द टाइटल. पैकिंग का क्या मतलब है? जब भी हम कोई सामान पैक करते हैं, अगर हम कहीं बाहर जा रहे हैं, आउट ऑफ स्टेशन जा रहे हैं, हम ट्रैवल कर रहे हैं, तो हम अपनी सारी जरूरत की चीजें, कपड़े, कॉस्मेटिक्स, टॉयलेटरीज, वो सब पैक करते हैं. और इस स्टोरी में भी राइटर ने इसी पैकिंग के बारे में डिस्क्राइब किया है. एक बार वो अपने दो फ्रेंड्स जॉर्ज और हैरिस के साथ कहीं जा रहे थे और कैसे इन तीनों ने मिलकर सामान की पैकिंग की और पैकिंग के दौरान क्या क्या इंसिडेंसेस हुए, जो कि बहुत ही ज्यादा ह्यूमरस है, बहुत ही ज्यादा फनी है. यही सब चीजें हम इस स्टोरी में जानेंगे. सो लेट अस बिगिन विद द स्टोरी. I'd said I'd pack का क्या मतलब है? राइटर जेरोम के जेरोम, जिनकी फोटो आप यहां पर देख सकते हैं, वो कह रहे हैं कि मैंने ये अनाउंसमेंट की कि पैकिंग मैं करूंगा. आई रादर प्राइड माई सेल्फ ऑन माई पैकिंग. वॉट डू वी मीन बाई प्राइड माई सेल्फ? आई एम प्राउड ऑफ. सो द राइटर सेज कि मैं अपने में प्राइड फील करता हूं, मुझे लगता है कि मैं पैकिंग करने में बहुत अच्छा हूं. Packing is one of those many things that I feel I know more about than any other person living. It surprises me myself sometimes how many such things there are. Further writer is cheez ko itna zyada elaborate kar rahe hain, itna detail mein bata rahe hain ki hame ye lagta hai ki unhe packing mein bahut zyada interest hai. Wo bahut hi zyada detail mein har cheez pack karte hain jab bhi wo kahin jate hain. वो कहते हैं कि पैकिंग एक ऐसी चीज है, एक ऐसा काम है कि मुझे ऐसा लगता है कि दुनिया में और कोई भी इंसान ऐसा नहीं होगा जो कि मेरे से बेटर पैकिंग कर सकता होगा. और फिर वो कहते हैं कि मुझे भी हैरानी होती है कि मैं कितनी थोड़ी सी ऐसी चीजें होंगी जो इतने अच्छे से कर सकता होगा. और उन सब चीजों में से सबसे अच्छी चीज जो राइटर कर सकते हैं वो क्या है? पैकिंग. तो कितना ज्यादा एम्फोसिस वो ले कर रही है पैकिंग पर. लेट अस रीड फर्दर. I impressed that fact upon George and Harris and told them that they had better leave the whole matter entirely to me. So, writer ke do friends hain, George and Harris, teeno milkar packing kar rahe the, lekin writer ne, jinhe ye lagta tha ki wo packing mein bahut acche hain, unhone apne doston ko kaha ki tum packing ka jo sara matter hai, jo sara kaam kaaj hai, wo mujh par chhod do, ye meri responsibility hai. They fell into the suggestion with a readiness that had something uncanny about it. Fell into ka matlab hai accepted. And uncanny means strange or weird. Writer kehte hai ki dono doston ne meri baat achanak se maan li. Aur itni jaldi maan li ki mujhe thoda ajeeb lag raha tha. Unhone ek baar bhi nahi kaha ki nahi, hum bhi teri madad karenge, hum bhi packing karenge. Jaise hi writer ne kaha ki packing का सारा कामकाज मुझ पर छोड़ दो, दोनों दोस्त फटाफट मान गए और राइटर को ये चीज थोड़ी अजीब लगी. जॉर्ज स्प्रेड हिमसेल्फ ओवर द इजी चेयर एंड हैरिस कॉक्ड हिज लेग्स ऑन द टेबल. कॉक्ड हिज लेग्स का मतलब है बेंड द लेग्स ऑन द नी एज ही सैट. जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है हैरिस, इसने अपनी टांग ऐसे फोल्ड करके टेबल पर रख ली और आराम से बैठ गया और जॉर्ज भी इस रिक्लाइनिंग चेयर के ऊपर आराम से बैठ गया. तो दोनों दोस्त आराम से बैठ गए और उन्होंने पैकिंग का सारा काम राइटर पर छोड़ दिया. This was hardly what I intended. Intended means planned or meant. राइटर कहते हैं कि मेरा ये मतलब नहीं था, मैं ये नहीं चाहता था कि मेरे दोनों दोस्त आराम से बैठ जाएं और सारा काम मैं करूंगा. तो फिर हम सोचेंगे कि राइटर चाहते क्या थे. वो कहते हैं what I had meant of course was that I should boss the job. And that Harris and George should potter about under my directions, I pushing them aside every now and then with, oh you, here, let me do it. Potter about ka matlab hai, do some unimportant things. So writer ka kya plan tha jab unhone apne friends ko kaha ke packing ka sara kaam mujh par chhod do? Unhone ye socha tha ki main apne doston ko boss karunga. बॉस यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो सेंटर में लड़का खड़ा है ये बॉस है. ये कैसे अपने सबॉर्डिनेट्स को धक्के मार रहा है, उन्हें ये शो कर रहा है कि तुम्हें तो कुछ भी नहीं आता, मैं करता हूं. तो राइटर ऐसे करना चाहता था. वो ये चाहता था कि हैरिस और जॉर्ज
छोटे मोटे से काम करें और वो उन्हें डायरेक्ट करें, वो उन्हें बताए कि चलो एरिस ये सामान ऐसे रखो, चलो जॉर्ज जाओ ये लेकर आओ, और फिर मैं बोलूं ओहो तुम्हें तो कुछ भी नहीं आता, छोड़ो मुझे करने दो। ऐसे सब वे में राइटर करना चाहते थे, लेकिन वो चीज वैसे नहीं हो रही थी। देयर यू आर, सिंपल इनफ, रियली टीचिंग देम एज यू माइट से। अब सिंपल वर्ड्स में राइटर कहते हैं कि मेरा ये इंटेंशन था कि मैं जॉर्ज और हैरिस को पैकिंग करना सिखाऊं। देयर टेकिंग इट इन द वे दे डिड इरिटेटेड मी। और वो कहते हैं कि जिस तरह से उन्होंने मेरी बात को समझा, दोनों आराम से बैठ गए और सारा काम मुझे अकेले को करना पड़ रहा था, इस चीज से मुझे इरिटेशन हो रही थी। देयर इज नथिंग डज इरिटेट मी मोर देन सीइंग अदर पीपल सिटिंग अबाउट डूइंग नथिंग व्हेन आई एम वर्किंग। राइटर कहते हैं कि जब वो काम कर रहे होते हैं और आसपास सब लोग आराम से बैठे होते हैं, इस चीज से उन्हें सबसे ज्यादा इरिटेशन होती है। I lived with a man once who used to make me mad that way. He would loll on the sofa and watch me doing things by the hour together. He said it did him real good to look on at me messing about. Loll on the sofa means to recline or lean in a relaxed manner. जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो लड़का है आराम से सोफे पर लेटा हुआ है, this is called to loll on the sofa. Messing about means to waste time doing something without a particular purpose. यानी कि फालतू में बेफजूल के काम करके अपना समय बर्बाद करना। अब राइटर बता रहे हैं अपनी पास्ट का एक एक्सपीरियंस। वो कहते हैं कि एक ऐसा ही आदमी था जिसके साथ मैं रहता था और वो मुझे ऐसे पागल कर देता था। वो क्या करता था, वो आराम से सोफे पर लेटा रहता था और जब मैं काम कर रहा था तो बस लेटे लेटे मुझे देखता रहता था और फिर कहता था कि मुझे बहुत अच्छा लगता है देखकर कि तुम कैसे फालतू के काम करने में अपना समय बर्बाद कर रहे हो। तो राइटर के साथ क्या होता था, इस आदमी की ये सब बातें सुन के वो बहुत ज्यादा इरिटेट हो जाते थे। नाउ आई एम नॉट लाइक दैट, आई कैन सिट स्टिल एंड सी अनदर मैन स्लेविंग एंड वर्किंग। सिट स्टिल मींस टू सिट विदाउट डूइंग एनीथिंग, बिना कुछ किए चुपचाप बैठे रहना। राइटर कहते हैं कि मैं ऐसा नहीं हूं कि मैं बिना कुछ किए चुपचाप बैठा रहूं और दूसरे लोगों को काम करता हुआ देखूं। आई वॉन्ट टू गेट अप एंड सुपरिंटेंड एंड वॉक अराउंड विद माई हैंड्स इन माई पॉकेट्स एंड टेल हिम व्हाट टू डू। इट इज माई एनर्जेटिक नेचर, आई कांट हेल्प इट। सुपरिंटेंड मींस सुपरवाइज मैनेज। वो कहते हैं कि मेरी ये नेचर नहीं है कि मैं आराम से बैठा रहूं और दूसरे लोगों को स्लेव्स की तरह काम करते हुए देखूं। मेरा ये दिल करता है कि मैं भी इधर उधर घूमूं, उन्हें चेक करूं, सुपरवाइज करूं, मैनेज करूं, उन्हें डायरेक्ट करूं कि ये काम ऐसे करो, ये काम वैसे करो, ये चीज गलत हो गई। और ऐसा करते हुए मेरा ये मन करता है कि मैं इधर उधर घूमता रहूं, अपने हाथों को अपनी जेबों में रखकर और काम करने वाले लोगों को बताता रहूं कि तुम्हें क्या करना चाहिए। और फिर वो कहते हैं कि मेरी एनर्जेटिक नेचर है, मैं इतना एनर्जेटिक हूं, मुझ में इतनी एंथुजियाज्म है, एनर्जी है कि मैं एक जगह पर बैठा नहीं रह सकता। मेरा दिल करता है कि मैं इधर उधर घूमता फिरता रहूं और जो काम कर रहे हैं उन्हें चेक करता रहूं। हाउएवर आई डिड नॉट से एनीथिंग बट स्टार्टेड द पैकिंग। इट सीम्ड अ लॉन्गर जॉब देन आई हैड थॉट इट वाज गोइंग टू बी, बट आई गॉट द बैग फिनिश्ड एट लास्ट एंड आई सैट ऑन इट एंड स्ट्रैप्ड इट। स्ट्रैप्ड इट मींस क्लोज्ड इट। राइटर ने अपने फ्रेंड्स को कुछ नहीं कहा, वो चुपचाप पैकिंग करने लग गए और उन्हें ऐसे लग रहा था कि उन्हें पैकिंग में ज्यादा वक्त लग रहा है जितने कि उन्होंने प्लान किया था। लेकिन फिर भी फाइनली उन्होंने बैग को भर दिया, बंद कर दिया और उसे स्ट्रैप्स के साथ बांध दिया। "Ain't you going to put the boots in?" said Harris. Harris ने कहा कि तुम जूते बैग में नहीं रखोगे क्या, यानी कि जूते बैग के बाहर ही रह गए थे। And I looked round and found I had forgotten them. That's just like Harris. He couldn't have said a word until I got the bag shut and strapped, of course. And George laughed, one of those irritating, senseless laughs of his. They do make me so wild. Wild means to go mad with anger. गुस्से से पागल हो जाना। राइटर कहते हैं कि जब तक मैंने बैग को बंद नहीं किया था, हैरिस को नहीं दिखा था क्या कि बाहर जूते पड़े हैं, वो मुझे पहले ही बता देता कि मैं जूते रखना भूल गया हूं।
लेकिन हैरिस ऐसा ही है। और फिर जॉर्ज जोर से हंसता है और राइटर को लगता है कि उसकी जो हंसी है वो बहुत ही इरिटेटिंग है और सेंसलेस है। उसकी हंसी सुन के राइटर को बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था। I opened the bag and packed the boots in. And then, just as I was going to close it, a horrible idea occurred to me. Had I packed my toothbrush? I don't know how it is, but I never do. और जैसे ही वो बैग बंद करने लगे उन्हें याद आया, हाय लगता है मैं अपना टूथब्रश रखना तो भूल ही गया। और फिर राइटर कहते हैं कि जब भी मैं पैकिंग करता था मुझे ये याद ही नहीं रहता था कि क्या मैंने अपना टूथब्रश बैग में रखा है या नहीं। अब राइटर को टूथब्रश से इतनी प्रॉब्लम क्यों हो रही है? अगर कभी आपने भी पैकिंग की है, अगर आप कभी आउट ऑफ स्टेशन गए हैं, तो क्या होता है ना, जब हम टूथब्रश रखने लगते हैं तो हमें लगता है कि नेक्स्ट मॉर्निंग जब हमने बाहर जाना है, जब हमने घर से निकलना है, तो हमें ब्रश चाहिए होगा दोबारा से। इसलिए हम ब्रश को पैक नहीं करते ये सोच के कि सुबह ब्रश करने के बाद इसे पैक करेंगे। और कभी ऐसा लगता है कि अरे हम कहीं ब्रश भूल ना जाए तो चलो इसे बैग में रख देते हैं, सुबह ब्रश करने से पहले निकालेंगे, ब्रश करेंगे और फिर इसे वापस बैग में रख देंगे। तो ये जो दो आइडियाज है माइंड में जो चलते रहते हैं, इसकी वजह से कंफ्यूजन हो जाती है और इंसान को याद नहीं रहता कि क्या उसने ब्रश रखा था बैग में या नहीं। और राइटर के साथ भी यही हो रहा है। My toothbrush is a thing that haunts me when I'm traveling and makes my life a misery. Haunts means to repeatedly give trouble. Misery means sad. Writer कहते हैं कि जो toothbrush वाला issue है, ये मुझे बहुत ज्यादा तंग करता है। जब भी मैं travel करता हूँ तो मैं बहुत दुखी होता हूँ यही सोच सोच के कि क्या मैंने toothbrush रखा था या नहीं। I dream that I have packed it. And wake up in cold perspiration and get out of bed and hunt for it. Perspiration means sweat. Hunt means search. Writer कहते हैं कि मुझे ऐसे सपने आते हैं, डरावने सपने, कि मैं अपना टूथब्रश पैक करना भूल गया हूँ। और फिर मैं उठता हूँ, मैं घबराया हुआ होता हूँ, पसीने का भरा हुआ होता हूँ और फटाफट बेड में से निकल के अपना टूथब्रश ढूंढने लग जाता हूँ। तो आपको भी लगेगा, मुझे भी ऐसा लग रहा है कि ये चीज थोड़ी फनी है और राइटर थोड़ा ज्यादा ही एग्जैजरेट कर रहे हैं, वो अपने इस टूथब्रश वाले एक्सपीरियंस को थोड़ा ज्यादा ही बढ़ा चढ़ाकर बोल रहे हैं। एंड इन द मॉर्निंग आई पैक इट बिफोर आई हैव यूज्ड इट एंड हैव टू अनपैक अगेन टू गेट इट एंड इट इज ऑलवेज द लास्ट थिंग आई टर्न आउट ऑफ द बैग एंड देन आई रीपैक एंड फॉरगेट इट and have to rush upstairs for it at the last moment and carry it to the railway station wrapped up in my pocket handkerchief. ये वही बात है जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताई थी। राइटर कहते हैं कि सुबह मैं यूज करने से पहले ब्रश को पैक कर देता हूँ, फिर जब मुझे ब्रश करना होता है तो मैं उसे फिर से बैग में से निकालता हूँ और फिर जैसे कि बैग में से और मैंने कुछ भी नहीं निकाला होता मैं उसे वापिस रखना भूल जाता हूँ। फिर से जब मैं घर से निकलने लगता हूँ तो मैं ऊपर जाता हूँ भागा भागा और अपना ब्रश लेकर आता हूँ। और जब भी मैं रेलवे स्टेशन जाता हूँ कहीं बाहर जाने के लिए तो मेरा टूथब्रश मेरे हाथ में होता है, मैं उसे अपने हैंडकरचीफ में लपेट के हाथ में पकड़ के रेलवे स्टेशन जाता हूँ क्योंकि मैं उसे बैग में रखना भूल गया था। तो ये चीज राइटर के साथ हमेशा होती है, टूथब्रश। Of course, I had to turn every mortal thing out now, and of course, I could not find it. Mortal thing means every ordinary thing. Writer कह रहे कि मुझे बैग में से सब कुछ बाहर निकालना पड़ा और फिर भी मुझे अपना ब्रश नहीं मिला। I rummaged the things up into much the same state that they must have been before the world was created, and when chaos reigned. Ramesh means searched in a hurried or careless way. Chaos means confusion. Reigned means ruled, राज करना। राइटर कहते हैं कि उन्होंने जल्दबाजी में सारा सामान इतनी तेजी से बैग में से निकाला कि सारी चीजों की हालत खस्ता हो गई थी, खराब हो गई थी और ऐसे लग रहा था बिफोर द वर्ल्ड वॉज क्रिएटेड का क्या मतलब है, चीजों की जो हालत थी, जो कंडीशन थी वो
इतनी ओल्ड, इतनी पुरानी और बोर्न आउट लग रही थी, ऐसे लग रहा था कि वो पता नहीं कितनी ज्यादा पुरानी है, वर्ल्ड बनने से भी ज्यादा पुरानी लग रही थी। और फिर वो कहते हैं कि सारा सामान उथल पुथल हो गया था और वो बुरी तरह से कंफ्यूज हो गए थे, कंफ्यूजन का राज चल रहा था, यानी कि सारी जगह कंफ्यूजन थी। एक्चुअली राइटर इतने कंफ्यूज थे क्योंकि उन्हें अपना टूथब्रश नहीं मिल रहा था। Of course, I found George and Harris 18 times over, but I couldn't find my own. वो कहते हैं कि मुझे जॉर्ज और हैरिस के टूथब्रशेस तो 18 बार मिले। 18 बार कैसे मिले? जब वो सामान में बार बार अपना ब्रश ढूंढ रहे थे तो इन दोनों के टूथब्रशेस उनके हाथ में बार बार आए, लेकिन उनका खुद का ब्रश एक बार भी उन्हें नहीं मिला। I put the things back one by one and held everything up and shook it. Then I found it inside a boot. I repacked once more. उन्होंने एक एक चीज वापस रखी, हर चीज को हिला हिला कर देखा और फाइनली राइटर को अपना टूथब्रश जूते के अंदर मिला और फिर उन्होंने सारा सामान वापस पैक किया। When I had finished, George asked if the soap was in. I said I didn't care a hang whether the soap was in or whether it wasn't. And I slammed the bag shut and strapped it and found that I had packed my spectacles in it and I had to reopen it. Oh my God, धीरे धीरे हमें पता चलेगा कि कितनी बार राइटर ने बैग को बंद किया और वापस से खोला। अब फिर से वो कह रहे हैं, जैसे ही मैंने पैक को बंद किया, जॉर्ज ने पूछा कि क्या साबुन थी बैग में। Didn't care a hang का क्या मतलब है? Showed no concern or interest. उन्हें बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं थी ये चीज जानने में। राइटर कहते हैं कि मैंने अपने फ्रेंड जॉर्ज को कहा कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता बैग में साबुन थी या नहीं थी, मैं बैग को दोबारा से नहीं खोलूंगा। और मैंने जोर से shut the lid forcefully and loudly. Slammed means मैंने जोर से बैग के ढक्कन को मारा और बंद कर दिया और उसे स्ट्रैप्स के साथ बांध दिया। लेकिन थोड़ी ही देर बाद राइटर को क्या पता चला कि उन्होंने अपनी स्पेक्टिकल्स भी बैग में पैक कर दी और उन्हें बाहर निकालने के लिए उन्हें एक बार फिर से बैग को खोलना पड़ा। It got shut up finally at 10:05 p.m. and then there remained the hampers. Hampers are baskets used to carry food, utensils, etc. Finally, बैग तो बंद हो गया था 10:05 पे, लेकिन अभी उन्होंने अपनी बास्केट्स को पैक करना था। बास्केट्स में उन्होंने अपना खाना पीने का सामान, बर्तन, ये सब चीजें रखनी थी। Harris said that we should be wanting to start in less than 12 hours time and thought that he and George had better do the rest. And I agreed and sat down and they had a go. तो हैरिस ने कहा कि अब घर से चलने में 12 घंटे से कम ही रह गए हैं, इसलिए अब हमें हैम्पर्स भी पैक कर लेने चाहिए। और हैरिस ने जेरोम से कहा कि अब तुम बैठ जाओ, मैं और जॉर्ज मिलकर हैम्पर्स पैक करेंगे। और राइटर ने भी कहा कि हाँ ठीक है, तुम हैम्पर्स पैक करो। दे बिगन इन अ लाइट हार्टेड स्पिरिट, एविडेंटली इंटेंडिंग टू शो मी हाउ टू डू इट। आई मेड नो कमेंट, आई ओनली वेटेड। लाइट हार्टेड स्पिरिट मीन्स टू बी चेयरफुल, हंसी खुशी के साथ। Evidently means clearly and obviously. कोई चीज जो face पर ही आपको पता चल रही। तो राइटर कहते हैं कि जॉर्ज और हैरिस ने बड़ी हंसी खुशी के साथ हैम्पर्स पैक करना शुरू किया और वो राइटर को ये दिखाना चाहते कि देखो हम बताते हैं कि पैकिंग कैसे होती है। और राइटर इंतजार कर रहे थे देखने का कि वो लोग पैकिंग कैसे करेंगे। With the exception of George, Harris is the worst packer in this world. And I looked at the piles of plates and cups and kettles and bottles and jars and pies and stoves and cakes and tomatoes, etc. and felt that the thing would soon become exciting. Exception means a person or thing that does not follow the general rule. So writer ye kehte hai ki George ka kaamkaaj to theek hai, wo ek exception hai, lekin Harris duniya ka sabse bekaar packer hai. उसे सामान पैक करना बिल्कुल भी नहीं आता। और जब राइटर ने देखा कि जो पैक करने वाला सामान है वो क्या है, प्लेट्स की पाइल्स पड़ी हुई हैं, कप्स हैं, केटल्स हैं, बॉटल्स हैं, जार्स हैं, पाइज हैं, स्टोव्स, केक्स और टोमेटोज पड़े हुए हैं,
तो उन्हें लगा कि जल्दी ही ये सारा कामकाज बहुत दिलचस्प बन जाएगा, बहुत एक्साइटिंग बन जाएगा, क्योंकि ये लोग ठीक से पैकिंग नहीं कर पाएंगे. It did. They started with breaking a cup. That was the first thing they did. They did that just to show you what they could do and to get you interested. तो राइटर यहाँ पर बता रहे हैं कि जब पैकिंग शुरू हुई तो क्या क्या हुआ. सबसे पहले उन्होंने एक कप तोड़ा और फिर वो कहते हैं कि वो ये बताना चाहते थे कि वो ये सब भी कर सकते हैं ताकि उनके कामकाज में आपकी दिलचस्पी बन सके. ये सब बातें राइटर आपको हंसाने के लिए कह रहे हैं. वो अपने फ्रेंड्स का मजाक. इट बिकम्स फ्लैट, सॉफ्ट और आउट ऑफ शेप. यहाँ पर आप देख सकते हो ये इमेज में स्ट्रॉबेरी जैम की बॉटल टोमेटो के ऊपर रखी हुई है जिसके भार की वजह से टोमेटो पिचक गया है और उसका सारा जूस निकल गया है. हैरिस ने भी यही किया. उसने बास्केट में टोमेटोज के ऊपर स्ट्रॉबेरी जैम का बॉटल रख दिया जिसकी वजह से सारे टोमेटोज पिचक गए और उन्हें ये पिचके हुए टोमेटोज एक चम्मच के साथ बाहर निकालने पड़े. एंड देन इट वॉज जॉर्ज टर्न एंड ही ट्रॉड ऑन द बटर. ट्रॉड ऑन मीन स्टेप्ड ऑन. जॉर्ज ने क्या किया यहाँ पर आप देख सकते हैं. उसने बटर की ब्रिक के ऊपर पाँव रख दिया. I didn't say anything, but I came over and sat on the edge of the table and watched them. राइटर कहते हैं कि मैंने कुछ भी नहीं कहा. मैं टेबल के किनारे पर बैठा रहा और मैं इन्हें देख रहा था कि ये क्या क्या कुछ करेंगे. It irritated them more than anything I could have said. राइटर कहते हैं कि जब राइटर चुप थे, वो कुछ भी नहीं बोल रहे थे, उनके इस बिहेवियर से उनके फ्रेंड्स जॉर्ज और हैरिस बहुत ज्यादा इरिटेट हो रहे थे. I felt that it made them nervous and excited and they stepped on things and put things behind them and then couldn't find them when they wanted them and they packed the pies at the bottom and put heavy things on top and smashed the pies in. Pie क्या होती है? खाने की चीज होती है. जैसे कि आपने देखी होगी bakeries में pastries, muffins, pies मिलती हैं. तो राइटर कहते हैं कि जब राइटर कुछ भी नहीं बोल रहे थे, उनके इस बिहेवियर से उनके फ्रेंड सबसे ज्यादा इरिटेट हो रहे थे और वो नर्वस हो रहे थे, एक्साइटेड हो रहे थे और वो सारी पैकिंग खराब कर रहे थे. वो चीजों के ऊपर पैर रख रहे थे. फिर वो क्या करते थे, वो चीजें अपने पीछे रख देते थे और जब वो उन चीजों को ढूंढते थे तो उन्हें वो चीजें मिलती नहीं थी. और फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने बास्केट में पाइज सबसे नीचे रख दी और उनके ऊपर भारी भारी सामान रख दिया जिसकी वजह से सारी पाई स्मैश होकर टूट गई. They upset salt over everything and as for the butter, I never saw two men do more with one and two pence worth of butter in my whole life than they did. Upset means overturn. उन्होंने नमक की पूरी शीशी उल्टा दी और सारे सामान के ऊपर नमक ही नमक गिर दिया. फिर उन्होंने क्या क्लमजीनेस की, उन्होंने बटर की ब्रिक के साथ इतनी गड़बड़ की कि राइटर कहते हैं कि मैंने नहीं देखा अपनी जिंदगी में कि वन एंड टू पेंस मींस एक दो पेंस. पेंस क्या है, एक करेंसी है, जैसे हमारे यहाँ पर पैसे होते हैं. तो कहते हैं कि थोड़ा सा मक्खन था, कह लो एक या दो पेंस जितना मक्खन था और मैं ये नहीं सोच सकता कि कई लोग उसके साथ इतनी गड़बड़ कर सकते हैं, उसे इतना मैन हैंडल कर सकते हैं जैसे कि जॉर्ज और हैरिस ने किया. आफ्टर जॉर्ज हैड गॉट इट ऑफ हिज स्लिपर, दे ट्राइड टू पुट इट इन द केटल. पहले को केटल के अंदर डाल नहीं पा रहे थे. दे डिड स्क्रेप इट आउट एट लास्ट एंड पुट इट डाउन ऑन अ चेयर. स्क्रेप आउट का मतलब क्या, ड्रैग और पुल. फाइनली उन्होंने वो मक्खन की जो ब्रिक है केटल में से बाहर निकाली और उसे कुर्सी पर रख दिया. एंड हैरिस सैट ऑन इट एंड इट स्टक टू हिम एंड दे वेंट लुकिंग फॉर इट ऑल ओवर द रूम. उसके बाद हैरिस इस कुर्सी पर बैठ गया और ये मक्खन की ब्रिक हैरिस की ड्रेस पर, उसकी पैंट्स के ऊपर, उसके पीछे चिपक गई. और जब हैरिस खड़ा हुआ तो वो पूरे कमरे में दोनों लड़के मक्खन की यही ब्रिक ढूंढ रहे थे. उन्हें ये नहीं पता था कि ये ब्रिक हैरिस की पैंट पर चिपकी हुई है और राइटर उनकी मदद नहीं कर रहे थे. I take my oath. I put it down on that chair, said George, staring at the empty seat. Oath means to swear upon something. Kasam khana.
जॉर्ज ने कहा कि मैं कसम खाता हूं कि मैंने उस खाली चेयर के ऊपर मक्खन की ब्रिक रखी थी। I saw you do it myself, not a minute ago, said Harris. Harris ने कहा कि हाँ, मैंने भी देखा था तुम्हें ये ब्रिक चेयर पर रखते, said George. So mysterious, said Harris. दोनों लड़के कहते हैं कि तो बहुत ही अजीब सी बात है, हैरानी वाली बात है कि ब्रिक गई कहाँ? Then George got round at the back of Harris and saw it. फिर बाई चांस जॉर्ज हैरिस के पीछे गया और उसने ब्रिक को हैरिस के ऊपर चिपका हुआ देख लिया। यहां देखिए ऐसे। Why, here it is all the time, he exclaimed indignantly. Indignantly means in a manner indicating anger or annoyance at something perceived as unfair. जॉर्ज का ऐसा बिहेवियर था, उसे लग रहा था कि ये तो बहुत गलत बात है, ये ब्रिक तो यहाँ तुम्हारी ड्रेस के ऊपर चिपकी हुई है और मुझे पता ही नहीं। Where? cried Harris, spinning around. Harris तेजी से गोल घूमा और उसने जॉर्ज को कहा, कहाँ है? Stand still, can't you? roared George, flying after him, and they got it off and packed it in the teapot. जॉर्ज ने उसे कहा कि क्या तुम एक जगह पर टिक के नहीं खड़े हो सकते? और फिर से जॉर्ज हैरिस के पीछे गया घूमकर और that if he can squirm in anywhere where he particularly is not wanted and be a perfect nuisance. And make people mad and have things thrown at his head, then he feels his day has not been wasted. To be sworn at means to get scolded. Squirm means to wriggle or twist one's body. ऐसे गोल गोल करके अपनी बॉडी को ट्विस्ट करके कहीं से निकल जाना. Nuisance means to cause inconvenience or annoyance, किसी को तंग करना, किसी को गुस्सा दिलाना. राइटर कहते हैं कि मॉन्टमोरेंसी के लाइफ में एक ही एम्बिशन था, एक ही एम था, एक ही टारगेट था, वो क्या था? लोगों के रास्ते में प्रॉब्लम्स क्रिएट करना और उनसे डांट खाना। और फिर वो कहते हैं कि अगर वो अपनी बॉडी को ट्विस्ट एंड टर्न करके कहीं भी घुस सकता था जहां पर कि उसकी जरूरत नहीं होती थी और वहां जाकर सब लोगों को तंग कर पाता, गुस्सा दिला पाता, पागल कर देता और सब लोग गुस्से में चीजें उसके सर पे फेंकने लग जाते, ऐसा होने पर मॉन्टमोरेंसी को लगता था कि हाँ आज मेरा दिन सक्सेसफुल रहा, मैंने कुछ अच्छा काम किया। तो राइटर कहना चाह रहे हैं कि मॉन्टमोरेंसी हर वक्त ऐसे ही करता रहता था। टू गेट समबडी टू स्टम्बल ओवर हिम एंड कर्स हिम स्टेडली फॉर एन आवर इज हिज हाईएस्ट एम एंड ऑब्जेक्ट एंड व्हेन ही हैज सक्सीडेड इन अकम्प्लिशिंग दिस हिज कंसीट बिकम्स क्वाइट अनबियरेबल। Stumble means to trip over a hurdle, कोई रास्ते में रुकावट हो जिस पर आप लड़खड़ाकर गिरने लगे। Curse means to scold someone. Conceit here means the pride in himself. उसे अपने में बहुत ज्यादा घमंड था, अपने ऊपर बहुत अभिमान था। तो राइटर यहाँ पर फर्दर मॉन्टमोरेंसी की नेचर डिस्क्राइब कर रहे हैं। वो कहते हैं कि जब तक कोई भी इसमें अड़ के नीचे नहीं गिर जाता था और उसे काफी देर तक डांटता नहीं रहता था, मॉन्टमोरेंसी को लगता था कि उसने अपनी लाइफ का एम और ऑब्जेक्ट हासिल नहीं किया एंड ही लेबर अंडर द फिक्स्ड बिलीफ दैट व्हेनेवर हैरिस और जॉर्ज रीच्ड आउट देयर हैंड फॉर एनीथिंग इट वाज हिज कोल्ड डैम्प नोज दैट दे वांटेड। फर्दर राइटर कहते हैं कि मॉन्टमोरेंसी हमेशा आकर सामान के ऊपर बैठ जाया करता था और जैसे ही हम पैकिंग करने लगते थे वो बीच में आकर डिस्टर्ब करने लग जाता था। और वो कहते हैं कि मॉन्टमोरेंसी बेचारा इतनी मेहनत करता था क्योंकि उसका ये मानना था कि जब भी हैरिस या फिर जॉर्ज कोई भी चीज उठाना चाहते हैं तो वो चीज क्या है, मॉन्टमोरेंसी की ठंडी गीली नाक। और वो क्या करता था, जैसे ही हैरिस या जॉर्ज अपना हाथ किसी चीज को उठाने के लिए आगे बढ़ाते थे वो अपनी नोज आगे कर देता था क्योंकि उसे लगता था कि वो उसकी नोज को छूना चाहते हैं। He put his leg into the jam and he worried the teaspoons and he pretended that the lemons were rats and got into the hamper and killed three of them before Harris could land him with a frying pan. Worried means disturbed. Pretended means to behave as if something is true when you know that it is not. Could land him means to hit or punch someone. तो अब राइटर मॉन्टमोरेंसी की कुछ और हरकतों के बारे में बता रहे हैं। वो कहते हैं कि उसने अपना पैर जैम के अंदर रख दिया
और वो सारे चमचों को हिला रहा था. Worried means वो उन्हें अपनी जगह से हिला रहा था. And then he pretended means कि उसने ऐसा act किया. उसे पता था कि ये चीज सच नहीं है, लेकिन फिर भी उसने दिखावा किया. क्या pretend किया उसने? उसने ऐसे शो किया कि जो नींबू पड़े हुए हैं वो चूहे हैं, और फिर वो हैम्पर में घुस गया. ऐसे एक्टिंग कर रहा था कि वो चूहों को मार रहा है, लेकिन उसने सच में क्या किया, उसने लेमन्स को स्क्वैश कर दिया, उन्हें डैमेज कर दिया. और उसने अभी इतनी शरारत की थी कि हैरिस ने फ्राइंग पैन उठाया और उसे जोर से मारा. हैरिस ने ऐसा क्यों किया? क्योंकि उसे गुस्सा आ रहा था और वो मॉन्टमोरेंसी को हटाना चाहता था. Harris said, I encouraged him. I didn't encourage him. A dog like that doesn't want any encouragement. It's the natural original sin that is born in him that makes him do things like that. Writer कहते हैं कि Harris ने writer को कहा कि तुम Montmorency को encourage कर रहे हो, उसे हिम्मत दे रहे हो कि वो ये सब काम शरारते कर सके. Writer कहते हैं कि नहीं, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया. Montmorency जैसे डॉगी को इनकरेज करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि उसकी नेचर ही ऐसी है कि वो ऐसी शरारतें, ऐसी गलत हरकतें करे, और उसे किसी भी गलत काम के लिए इनकरेज करने की जरूरत है ही नहीं. द पैकिंग वॉज डन एट 12:50 एंड हैरिस सैट ऑन द बिग हैम्पर एंड सेड ही होप्ड नथिंग वुड बी फाउंड ब्रोकन. 12:50 पर जॉर्ज और हैरिस ने हैम्पर की पैकिंग कंप्लीट की, और फिर हैरिस हैम्पर के ऊपर बैठ गया, और हैम्पर के ऊपर बैठकर वो ये बोलता है कि काश कोई सामान टूटे ना. अब जब तुम इतने बड़े हो, तुम इतनी छोटी सी इस बास्केट के ऊपर बैठे हो जिसमें इतना डेलिकेट सामान पड़ा हुआ है, तो क्या होगा, सामान तो टूटेगा ही ना. लेकिन हैरिस में इतनी कॉमन सेंस नहीं है और वो ये कहता है कि काश कोई चीज टूटे ना. जॉर्ज सेड दैट इफ एनीथिंग वाज ब्रोकन इट वाज ब्रोकन व्हिच. Another 5 minutes are left. Should we complete off with this chapter? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Another 5 minutes. I hope you're not getting late for your next class. It's at 4 o'clock, na? Shall I complete it, Ramisha? Yes, ma'am. It's not audible, actually. You can write in the chat box. Yes, your ma'am. Voice is not audible. Yes, ma'am. Okay, fine. Reflection seemed to comfort him. Reflection means thought. George कहता है कि कोई बात नहीं, अगर कोई चीज टूटी हुई तो टूटी है, उसमें क्या फर्क पड़ता है. और ऐसा बोल के उसे ठीक लग रहा था, वो कंफर्टेबल फील कर रहा था. राइटर ये बताना चाहते हैं कि जॉर्ज और हैरिस बिल्कुल बेवकूफ है. हैरिस ये नहीं सोच सकता कि अगर वो हैम्पर के ऊपर बैठा हुआ है तो ऑब्वियसली सामान तो टूटेगा ही. ही ऑल्सो सेड ही वॉज रेडी फॉर बेड. वी वर ऑल रेडी फॉर बेड. हैरिस वॉज टू स्लीप विद अस दैट नाइट एंड वी वेंट अपस्टेयर्स. वी टॉस्ड फॉर बेड्स एंड हैरिस हैड टू स्लीप विद मी. Tossed means to throw something somewhere lightly or casually. अब सब तीनों दोस्त सोने के लिए तैयार थे. हैरिस ने भी राइटर के साथ ही सोना था, इसलिए दोनों ऊपर कमरे में चले गए सोने के लिए और बेड में जंप मारकर लेट गए. He said, "Do you prefer the inside or the outside, Jay?" हैरिस ने जेरोम से पूछा कि क्या तुम बेड के अंदर वाली साइड पे सोना चाहोगे या बाहर वाली साइड. I said I generally prefer to sleep inside a bed. Jerome said that I prefer the inside of the bed. Harris said it was odd. Harris ko ye baat ajeeb lagi. George said, "What time shall I wake you fellows?" George ne Harris aur Jerome se pucha ki main tumhe kitne baje utha dun. Harris said, 7. These are a few simple sentences, so I'll just skip this. And said 6:30. Split the difference means that they agreed on 6:30 because it was halfway between 6 and 7. Jerome ne kaha tha ki 6 baje uthana. Harris ne kaha tha 7 baje uthana. Dono ki argument 30. George, we said.
तो फाइनली जेरोम और हैरिस ने जॉर्ज को कहा कि हमें सुबह 6:30 पर उठा देना। George made no answer and we found on going over that he had been asleep for some time. So we placed the bath where he could tumble into it on getting out in the morning and we went to bed ourselves. Tumble means to fall quickly and without control. George ने Harris और Jerome की बात का कोई जवाब नहीं दिया क्योंकि वो already सो चुका था। और दोनों शरारती दोस्तों ने क्या किया, उन्होंने पानी का एक टब भर के जॉर्ज के बेड की साइड पर रख दिया ताकि वो जैसे ही सुबह उठेगा वो बेड से उठने लगेगा वो इस टब में गिर जाएगा। और ऐसा करके दोनों सो गए। और इससे हमें क्या पता लग रहा है कि तीनों ही दोस्त बहुत ज्यादा शरारती हैं, बहुत मस्ती करते हैं और ऐसे ही एक दूसरे के साथ शरारते करते रहते हैं। सो विद दिस वी हैव रेड दिस स्टोरी, आई हैव एक्सप्लेन्ड इट टू यू, वी हैव अंडरस्टूड द डिफिकल्ट वर्ड्स यूज्ड इन इट। So here it is. It's actually a very simple story, nothing much to explain in it. Neither are there very difficult words. Next time we'll come prepared with the question answers. Okay? And remember, please wear your school uniform next time at least. You people don't even on the cameras. And next time when we discuss, each and every student will on the camera and then give the answers. Okay? Fine then. Bye.